चैनल द एलिगेंट ब्यूटी। मैं हूं मोनिका और आज मैं आपसे शेयर करूंगी अमेज़ॉन का रिव्यू हॉल, जो कि मैंने 500 रुपीज़ में कॉम्बो मंगवाए थे नोवा ब्रांड के। वो मैं आपसे आज शेयर करूंगी कि वो कैसे हैं। मैं टेस्ट भी दूंगी कैसे हैं, कितने में मुझे रिसीव हुए हैं और क्या उनका एक्चुअल प्राइस है। सब जो है मैं आपसे शेयर करूँगी। तो गाइज़, अगर आप जानना चाहते हैं कि ये लुक मैंने कैसे क्रिएट करा है तो आप प्लीज़ इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करें। नीचे आपको यूज़र नेम मिल जाएगा। और जो यहाँ पे न्यू व्यूअर्स हैं जो मेरी वीडियो देख रहे हैं और उनको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें एंड अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर करें। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस, सबसे फर्स्ट चीज़ जो मुझे रिसीव हुई है वो है एक हेयर ड्रायर नोवा का। मुझे ब्लू कलर में रिसीव हुआ है। इसमें आपको ब्लू कलर और पिंक कलर जो है वो मिल जाता है। साइड में आपको सारे लेंथ, फ्रीक्वेंसी, वोल्टेज, साइज़, ये सब कुछ आपको मेंशन है यहाँ पे, देख लीजिए। और ये नोवा का है और इनका जो एक्चुअल प्राइस है वो कहीं पे मेंशन नहीं है। और इसको और ये आपको मिल जाएगा हॉट एंड कोल्ड विंड में। लो नॉइज़ है इसकी और ये अच्छे लॉन्ग लाइफ तक चल जाएगा। लेट्स सी। और इसमें कोल्ड विंड जो है वो नहीं है, सिर्फ हॉट है। और हॉट में आपको थोड़ी कम हॉट मिल जाएगी और थोड़ी ज़्यादा हॉट मिलेगी, ये है। कोल्ड विंड इसमें नहीं है। और इसमें आपको ये कुछ ऐसा आपको रिसीव होगा और ये फोल्डेबल है। ये देखिए, ये फोल्ड हो सकता है ऐसे। ये चीज़ मेरे को अच्छी लगी, आप कहीं भी इसको कैरी कर सकते हैं। और ये ऐसे खुल जाएगा। यहाँ पे नोवा लिखा हुआ है। और ये इसका जो है बटन है। अगर आप इसको बटन को पूरा प्रेस कर देंगे तो ये आपको हॉट विंड मिलेगी। अगर हल्का सा प्रेस करेंगे तो आपको लो हॉट विंड मिलेगी, कोल्ड नहीं कह सकते। तो इसकी जो नॉइज़ है वो मैं आपको सुना देती हूँ। वेट अ मिनट। ये देखिए, और ये मैंने बंद कर दिया। अगर मैं इसको लो में चलाती हूँ तो इतनी नॉइज़ है इसकी, हॉट विंड है एकदम। और अगर आप इसको फुल चलाते हो तो ज़्यादा नॉइज़ है और हॉट विंड है। ये चीज़ है, ठीक है। तो ये ड्रायर मैंने यूज़ कर लिया है, मैं इसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ। तो ड्रायर तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगा, हैंडी है। इसका साइज़ जो है वो भी स्मॉल है, ठीक है। पर इसमें ड्रॉबैक ये है कि आपको कहीं भी क्या कहते हैं, इसकी टेम्परेचर वगैरह कहीं भी मेंशन नहीं है। तो कितने टेम्परेचर पे चल रहा है, कितने पे नहीं, ये आपको नहीं पता चलेगा। कोल्ड विंड नहीं है इसमें, सिर्फ और सिर्फ हॉट विंड है। सो नेक्स्ट जो मेरे को प्रोडक्ट रिसीव होता है वो है नोवा का हेयर स्ट्रेटनर, जो कि कुछ ऐसा दिखता है, सी। और ये मेरे को मिल रहा है 522C RM में, ओके। तो इसका एक्चुअल प्राइस तो लिखा नहीं हुआ। स्ट्रेटनर है नोवा का, एक्चुअल प्राइस कहीं भी नहीं लिखा हुआ। और ये आपको ब्लैक कलर में ही रिसीव होगा और इसका कोई भी कलर नहीं है। चलिए इसकी ओपनिंग करते हैं। ये ऐसे बबल रैप में आपको रिसीव होगा गाइस, ये देखिए, बबल रैप में रिसीव होगा। और ये देखिए ऐसे इसकी ये वायर है। ये हेयर स्ट्रेटनर है, सी। यहाँ पे आपको छोटा सा बटन मिल जाता है जो कि ऑन ऑफ के लिए है। यहाँ नोवा प्रिंट हुआ हुआ है। और ये वार्निंग के लिए है क्योंकि अलॉय है अंदर, ज़्यादा गर्म हो जाता है। और है तो ये अच्छा, मटेरियल भी बहुत अच्छा है। चलिए इसको मैं यूज़ करके अभी आपको दिखाऊंगी। नेक्स्ट जो मुझे रिसीव होता है वो है नोवा का हेयर कलर, जो कि कुछ ऐसा दिखता है, ओके। तो ये भी ब्लैक इन कलर है। और इसमें आयरन जो है वो 2 पोजीशन स्विच है, ऑन ऑफ, बिल्ट इन स्टैंड, सेफ्टी पैलेट लाइट, नो टैंगल्स विल कॉर्ड, सेफ्टी कूल टिप, स्लिप प्रूफ ग्रिप, 1 ईयर की वारंटी है, इधर ऐसा लिखा हुआ है। कैमरा कैप्चर नहीं कर रहा। 1 ईयर की वारंटी है इसकी।
और किसी में लिखा नहीं हुआ, और 25 ईयर ऑफ ट्रस्ट है। चलिए देखते हैं ये भी। ये कुछ आपको रिसीव होगा नॉर्मल प्लास्टिक रैप में, बबल रैप नहीं है ये। उसके अंदर ये आपको रिसीव होता है, दिखाते हैं। हाँ जी गाइस, ये कुछ ऐसा रिसीव है मुझे प्रोडक्ट। ये इसकी वायर है। ये कुछ कह सकते हैं स्टॉपर है इसका, जैसे हम इसको खोलते हैं तो इसका ये स्टॉपर है, बंद करके आप रख सकते हैं। कैप है एक। तो गाइस एक चीज़ मुझे इसमें बहुत अच्छी लगी। पहले मैंने सोचा कि इसमें खाली मेरे को इधर हाथ लगाना पड़ेगा ऐसे खोलने के लिए, तो ये तो हाथ हमारा बर्न भी हो सकता है। लेकिन जो है मेरे को ये रिसीव हुआ है, ये आपको क्या करना है, इसके ऐसे डाल देना है इसमें। अब देखो, आओ, तो ये स्लाइटली से आप कर सकते हो, ठीक है। वायर इसकी लॉन्ग है। बाकी आपको यहाँ पे मिल जाता है, सी यहाँ पे आपको मिल जाता है ऑन ऑफ के लिए। और नीचे करोगे तो लो है, ऊपर करोगे तो हाई है। ऑफ के लिए तो कुछ भी नहीं है, हाई लो के लिए, ठीक है। ऑफ वैसे लिखा हुआ है इधर। सो बाकी कितने वोल्टेज है, कितना वॉट है, ये सब कुछ यहाँ पे आपको मेंशन है। तो अब मैं आपको इन दोनों की रिव्यू दूँगी। इसमें तो गलत लिखा हुआ है कि हाई लो है यहाँ पे। ऊपर अगर आप हाई पे ऊपर करोगे इसको बटन को तो ये ऑन हो जाएगा, लो पे करोगे तो ये ऑफ हो जाएगा। ये ऐसा है, तो ये गलत मेंशन रखा है। अब मैं आपको कर्ल करके दिखाती हूँ। ये चीज़ अच्छे से फिट नहीं हो रही, ये भी गलत है इसमें। इसको आपको ध्यान रखना है अपने बालों का, और 2 to 3 मिनट्स तक आपको रखने हैं, हीट पहुँचानी है इस पर, ताकि अच्छे से कर्ल हो सके। तो हीट तो मुझे आ रही है, हीट तो आ रही है मेरे को, गरम तो ये हो रहा है। चलिए देख लेते हैं। तो ये गाइस मैंने थोड़ी देर के लिए रखे थे, और सी द कर्ल्स तो अच्छी हो रही है। मैं और करती हूँ कर्ल्स, आपको दिखाती हूँ। ध्यान से अपना फेस बचा के आपको ये करना है, क्योंकि जो रॉड है ये स्टील की है, बहुत गर्म हो सकती है ये। आप चाहें तो यहाँ से, ये देखिए, यहाँ से आप घुमा भी सकते हैं। धुआं निकल रहा है, धुआं महसूस हो रहा है। मैं आपको दिखाती हूँ, मैं आपको दिखा देती हूँ। वेट, हो गए होंगे कर्ल्स। ये देखिए गाइस, कर्ल्स अमेजिंग, बहुत ही प्यारे कर्ल्स हुए हैं। मेरे नेचुरल हेयर देख लो और कर्ल देख लो, कलर तो बहुत अच्छा है। ये पर्सनली मैं इसे यूज़ करूँगी। मैं एक और हेयर जो है कर्ल करने का सोचा, सबको करना है। पहले अपने थोड़े से बाल लेने हैं, फिर आपको टैंगल्स रिमूव करने हैं कॉम्ब की हेल्प से, फिर आपको कर्ल करना है।
ये गिर ही जा रहा है तो ये गर्म हो रहा है। ये फिक्स नहीं होता गाइस, पता नहीं कहाँ गिर गया। तो ये फिक्स नहीं होता, ये चीज़ मेरे को गंदी लगी इसमें। I'm not satisfied। बस वैसे कर्ल्स जो है वो बहुत बेस्ट कर रहा है ये। मैं खोल रही हूँ अपने ईयर्स। ये देखिए गाइस, बहुत ही प्यारे कर्ल्स हुए हैं। मैं इतनी कर्ल्स कर रही हूँ, ज़्यादा नहीं कर रही, क्योंकि मैंने सबसे पहले एलोवेरा जेल नहीं लगाई है जिससे मेरे बाल डैमेज हो सकते हैं। ये देखिए कर्ल्स तो अच्छे हैं। मैंने बिगाड़ दिया है। कर्ल्स अच्छे। वायर जो गाइस वो काफ़ी लंबी है। ये ऑन नहीं हुआ है, यहाँ पे आपको लाइट दिख जाएगी। अब ये ऑन हो गया है, देखिए। तो सबसे पहले आपको वही करना है, स्मॉल हेयर्स लेनी है पहले आपको थोड़ी सी। तो ये आपको हेयर्स ले लेना है। मेरे गाइस ऑलरेडी बाल जो है वो स्ट्रेट है, तो मे भी आपको डिफरेंस पता चले या ना चले, बट पहले मैं आपको ये दिखा दूँ, फिर मैं एक कर्ल हेयर पर आपको अप्लाई करके दिखा दूँगी। तो फेस को एकदम पीछे रखना आपने और स्ट्रेट करने अपने हेयर्स। वही स्ट्रेट, गरम नहीं लग रहा। आप ये ऐसे हाथ मत लगाना, बर्न हो सकता है आपका हाथ। मैं स्क्रीन में देख रही हूँ, सो प्लीज़ जज मत करना। गरम तो हो नहीं रहा। वही स्ट्रेट, ये देखिए कर्ल है पीछे से बाल। लगते नहीं थे। लेट्स सी द डिफरेंस। ये मेरे नेचुरल बाल थे, ये मेरे ओरिजिनल बाल हैं। पता नहीं क्या डिफरेंस है, इसमें करते हैं। ये कर्ल हेयर ले रही हूँ मैं और इसी पे अप्लाई करूँगी ये हेयर स्ट्रेटनर। थोड़ा सा हुआ, ये गरम नहीं कर रहा है, इसकी हीट ज़्यादा है ही नहीं। सेम जैसे हेयर कलर में यहाँ पे आपको टेम्परेचर कहीं भी मेंशन नहीं था, वैसे हेयर स्ट्रेटनर में भी आपको कहीं भी टेम्परेचर मेंशन नहीं है। तो ये बहुत ही बार बार करने पे हो रहा है स्ट्रेट, ऐसे हो ही नहीं रहा है स्ट्रेट। ये देखिए बिल्कुल नहीं हो रहा। ये मेरे को अच्छा नहीं लगा, पता नहीं कब होएगा स्ट्रेट। देखिए कर्ल हो ही जा रहा है। ये वर्थ नहीं है, कर ही जा रही हूँ, मेरे हो नहीं रहा। बाल गर्म हो रहे हैं मेरे, पर ये स्ट्रेट नहीं हो रहा, पता नहीं क्यों। अब
थोड़ा सा हुआ। चलिए दूसरे का ट्राई। अब मैं थोड़ा ज़्यादा बार लूँगी क्योंकि ये चौड़े वाला है, ये ब्रॉड है इसका जो है, एक पतला भी आता है पर ये मेरे को ब्रॉड रिसीव हुआ है विड्थ में। कुछ कुछ हुआ। इधर से आपको पकड़ना पड़ेगा, यहाँ से ना पकड़ें, ये चीज़ गर्म है, यहाँ से पकड़ना पड़ेगा क्योंकि वरना इसमें से बाल जो है वो निकल ही जा रहे हैं। हुआ कुछ तो हुआ। बहुत लेट गर्म कर रहा है जैसे मैंने बताया, कम से कम मुझे 10 से 15 मिनट हो गए हैं। सो गाइस मैं बार बार नहीं कर रही क्योंकि ये स्ट्रेट से फिट नहीं हो रहा है, हो ही नहीं रहा है। तो अगर मैं बात करूँ अब हेयर स्ट्रेटनर की, तो मैं इससे सेटिस्फाइड नहीं हूँ क्योंकि मेरे बालों को स्ट्रेट कर ही नहीं रहा है। बहुत ही धीरे धीरे कर रहा है, बहुत ही धीरे गर्म हो रहा है। मेरे बाल गर्म भी ठंडे ही हो गए 2 मिनट में। इससे मैं सेटिस्फाइड नहीं हूँ, ना तो इस पर टेम्परेचर है ना ही कुछ है। अगर बात करें हेयर कलर की तो मैं इससे बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हूँ। बट इसमें ठीक है, इधर आपको टेम्परेचर नहीं पता चलता, ठीक है, पर ये जो इसका यहाँ पे कैप है ताकि हमारे फिंगर पे बंद ना करे, उन्होंने अपनी तरफ से बहुत अच्छा करा, लेकिन जो कैप है वो इधर फिट नहीं बैठ रहा, वो बार बार निकल ही जा रहा है। अभी वो कहीं पे गिरा पड़ा है तो ये निकल ही जा रहा है। ये चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी। बाकी जो रॉड है वो भी अच्छी है, साइज़ इसका स्मॉल है, साइज़ का ज़्यादा बड़ा ही नहीं है, लेकिन मेरे हाथ के जितनी सिर्फ रॉड है इसकी, वो चीज़ गलत है। पर ठीक है, 500 के अंदर अंदर 3 चीज़ें हम और एक्सपेक्ट भी क्या कर सकते हैं। और सब चीज़ें इसकी सही हैं। और यहाँ पे भी आपको स्टील नहीं मिलेगा, यहाँ पे आपको प्लास्टिक का ब्लैक कलर का पकड़ने के लिए मिल जाएगा ताकि आप इजीली अपने बालों को रोटेट कर सकें, कर्ल कर सकें, ठीक है। और अगर बात करें हेयर ड्रायर की तो ये मेरे को अच्छा लगा। टेम्परेचर नहीं है वो गलत बात है, और लिखा हुआ है कि कोल्ड एयर ये देता है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, कोल्ड एयर ही देता ही नहीं है, ये आपको हॉट एयर देता है। अगर आप इसको मीडियम पे भी ऑन करते हैं तब भी आपको हॉट एयर देता है, एंड हाई पे तो हॉट एयर ही देगा, ठीक है। बाकी ये फोल्डेबल है, इजीली आप कैरी कर सकते हैं, ये चीज़ मुझे अच्छी लगी। और इजीली आपको बालों को ड्राई कर देता है, मैंने यूज़ करा हुआ है पर्सनली, ये चीज़ ठीक है, मेरे को अच्छी लगी। टेम्परेचर तीनों में से किसी के ऊपर भी नहीं है। और अगर हेयर कलर में देखें तो ये आपको ऊपर ऐसे इसकी कैप मिल जाएगी, सॉरी ये कैप मिल जाएगी, तो ये चीज़ भी मुझे अच्छी लगी। अगर आप कहीं पे कैरी कर रहे हैं, अगर आप कहीं पे रख देते हैं इसको तो आप कैप से बंद कर सकते हैं। बाकी पैकेजिंग जो है वो तीनों के अमेज़ोन से मुझे बहुत अच्छी पैकेजिंग मिली थी। पहले एक वुडन कार्ट में मेरे को ये रिसीव हुआ था, उसके अंदर एक और वुडन कार्ट था, और फिर मेरे को ये अंदर से निकले थे तीनों प्रोडक्ट्स। तो ये तीनों प्रोडक्ट्स सिर्फ 500 के रेंज में है, अमेजिंग। तो गाइज थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप मेरी ये वीडियो को लाइक करें। अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे रिव्यूज़ हॉल्स लेके आऊँ तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बताएं। सॉरी। और इस वीडियो को जल्द से जल्द अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर करें, एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।